ये ब्रदर FS101 कंप्यूटराइज सिविंग मशीन है। इसके अंदर 100 बिल्ट इन स्टिचेस और 55 कैरेक्टर स्टिचेस, क्विक सेट बोबिन और बिल्ट इन नीडल थ्रेडर है और साथ में LED लाइटनिंग भी। ऑटोमेटिक बोबिन वाइंडर इज देयर। इसके साथ हमें 7 प्रेशर फुट्स और कुछ नीडल्स वगैरह मिलते हैं। हाउ टू टर्न ऑन स्विंग मशीन। पावर सप्लाई कोड को सॉकेट कनेक्टर में इंसर्ट कर दीजिए और प्लग को वॉल आउटलेट में इंसर्ट कर दीजिए। स्विंग मशीन के स्विच को ऑन कर दीजिए, मशीन ऑन हो जाएगी। पेडल अटैच करने के लिए फुट कंट्रोलर प्लग को उसके जैक में इंसर्ट कर दीजिए, वो अटैच हो जाएगा। यूटिलिटी स्टिचेस, ये ऑपरेशन पैनल है जो कि स्टिचेस सेलेक्ट करने के लिए यूज में होता है। ये डेकोरेटिव स्टिचेस हैं और इसके नीचे कैरेक्टर स्टिचेस हैं जो कि 55 हैं और डेकोरेटिव स्टिचेस 100 है। इसमें ऊपर वाला यूटिलिटी स्टिच की है और नीचे वाला कैरेक्टर स्टिच की है। ऊपर वाले को प्रेस करने से आप डेकोरेटिव स्टिचेस से सेलेक्ट कर सकते हैं और नीचे वाले से आप कैरेक्टर स्टिचेस को सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी हम टूल्स के बारे में जानेंगे। इसके साथ ये ब्रश है जो स्विंग मशीन को क्लीन करने के लिए, और ये एक डिस्क शेप्ड स्क्रू ड्राइवर है जो नीडल वगैरह चेंज करने के लिए यूज में होता है। ये मीडियम स्पूल कैप है और एक लार्ज स्पूल कैप है। ये एक्स्ट्रा स्पूल पिन है और ये एक सीम रिपर है जो इसके साथ आया था। इंक्लूडेड एक्सेसरीज, ये एक्सेसरी कंपार्टमेंट है। इसके अंदर एक्सेसरीज हैं जो स्विंग मशीन के साथ आई थी। इसमें फुट, नीडल और बॉबिन्स हैं एक्स्ट्रा जो हैं। इसमें फुट्स हैं एक्स्ट्रा, नीडल्स हैं और बॉबिन्स वगैरह है और ट्विन नीडल्स भी है। इसमें 4 बॉबिन्स हैं और एक स्विंग मशीन के अंदर है। और ये फुट्स हैं 7। ये बटन होल फुट A है, इस बटन होल्स बनाने के लिए यूज में होता है। ये G फुट है, ये ओवरकास्टिंग फुट है, प्रेशर फुट नंबर G। ये R फुट है, ये है ब्लाइंड स्टिच फुट। ये ब्लाइंड स्टिच फुट R है। इसमें ब्लाइंड स्टिचिंग के लिए या फिर ब्लाइंड हैम स्टिचिंग जिसे बोलते हैं उसके लिए यूज होता है ये फुट। ये प्रेशर फुट N है। ये है मोनोग्रामिंग फुट, मोनोग्रामिंग के लिए यूज होता है कैरेक्टर स्टिचेस के उसमें। ये जिपर फुट I है, ये जिप्स लगाने के लिए या फिर पाइपिंग्स बनाने के लिए यूज में होता है। ये ओवरकास्टिंग फुट G है, पिको करने के लिए यूज में आता है साड़ी दुपट्टे वगैरह के एजेस पे या फिर सर्कुलर हेम्स में। ये बटन फुट है A, बटन्स लगाने के लिए आता है यूज में। बटन्स लगाने हो आपको तो उसके लिए ये फुट है। ये बेसिक स्टिचिंग के लिए, स्ट्रेट स्टिचिंग के लिए जिगजैग फुट है। जिगजैग या फिर स्ट्रेट स्टिच के लिए ये यूज होता है। जो सबसे ज़्यादा यूज में आता है वो यही है। ये इसके साथ कुछ नीडल्स आई हैं, 14 नंबर, 16 नंबर और डबल।